हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। आज मैं जो बताने वाला हूँ वो है असम राइफल्स की भर्ती के बारे में। और इसकी सबसे बड़ी सबसे मतलब बड़ा वैकेंसी इस बार निकला है। और इसमें जो है टोटल वैकेंसी है 1380। और ये ऑल इंडिया बेसिस है। इसमें ग्रुप बी एंड ग्रुप सी भी का जो ट्रेड वाइज होता है, ग्रुप बी एंड ग्रुप सी का निकला हुआ है। और इसमें आपको ट्रेड जो, अगर ट्रेड की बात करें, पहले तो मैं आपको ट्रेड के बारे में बताऊंगा और इसमें आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं ये फॉर्म को। और उसके बाद आपका उसके लिए क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए आपके पास। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन के साथ साथ आपका पास जो फिजिकल क्वालिफिकेशन वो भी क्या होना चाहिए फिजिकली, वो भी मैं आपको बताऊंगा। और आप कैसे तैयारी कर सकें और जिसके बाद उसके बाद आपको वो एक चांस मिल सके इसमें। तो चलिए दोस्तों, मैं ज़्यादा टाइम आपको लूंगा नहीं, इसलिए मैं ज़्यादा शुरू करते हैं जल्द से। मैं ये सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर मैं पहले बता देता हूँ वो बाद में बताऊंगा आपको कि ऑनलाइन में कैसे अप्लाई करना है। पहले आप ये देख लीजिए, जो आपकी स्क्रीन के ऊपर आ रहा है ये असम राइफल्स लिखा हुआ है कि ये असम राइफल्स टेक्निकल टेस्ट एंड रिक्रूटमेंट 2022 का है ये। और ये 1 सितंबर से आपका फिजिकल शुरू हो जाएगा, लेकिन उससे पहले 6 जनवरी से ये ऑनलाइन अप्लाई शुरू हो रखा है। और जल्दी से जल्दी आप, जितना जल्दी आप अप्लाई करेंगे तो उसी हिसाब से आप लोगों को पहले मौका दिया जाएगा पीएचडी और पीईटी के लिए। तो ये जो है आप देख सकते हैं स्क्रीन पर लिखा हुआ है, ये डेटेड 13 अप्रैल 2022 का ये एडवर्टाइजमेंट है। और ये 20 जुलाई 2022 तक इसका लास्ट डेट है, आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आपका जो पहले जो दिखा जाए एज, आपको एज लिमिट यहाँ पे 18 से लेके 23 तक। और अगर आप कोई भी अगर कैटेगरी मतलब कास्ट कैटेगरी अगर देखा जाए, तो अगर आप SC ST हो तो आपको 5 साल की छूट मिलती है। अगर ओबीसी हो तो 3 साल की छूट मिलती है। अगर कोई एक सर्विस में डालना चाहिए वो भी सेम ही ऐसे है। अगर एक सर्विस का ओबीसी है तो वो उसको 6 साल मिलेगा। और एक सर्विस का SC ST है वो उसको 8 साल छूट मिलती है। ये तो हो गई। और उसके बाद उन लोगों के लिए 10% वैकेंसी भी रहती है। जो 10% वैकेंसी ये मैंने लिखा हुआ है, देख सकते हैं आप 18 नंबर पे। 10% वैकेंसी आर ई मार्क्ड फॉर एक्स पर्सन, ये लिखा हुआ है। तो चलो वो बात ये हो गया एक एज एज का। उसके बाद अगर हम एजुकेशन क्वालिफिकेशन होता है तो इसमें मिनिमम आपको 10th क्लास का क्वालिफिकेशन चाहिए इसमें। और इसमें जो 10th क्लास विथ 10+2 और उसके साथ ITI और डिप्लोमा ये सब मांगता है। ये ट्रेड के ऊपर डिपेंड करता है आप किस ट्रेड में आप अप्लाई करना चाहते हो। और ये जो PDF है इसका लिंक मैं आपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहीं से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। या फिर आप डायरेक्ट आसाम राइफल्स की जो वेबसाइट है, आप वहां से भी जाके उसका ऑफिशियल साइट से आप डाउनलोड कर सकते हो। और यहाँ पे जो व्हाट्स न्यू आ रहा है, व्हाट्स न्यू के नीचे ऐसे आता रहेगा, यहाँ पे जो लिखा हुआ है असम राइफल्स टेक्निकल एंड ट्रेड्समैन रिक्रूटमेंट डाल 2022, इसको अगर आप क्लिक करते हो तो वो आपको फॉर्मेट ऑफ जो आपको PDF जो है वो आपको मिल जाएगा उसमें। तो उसके बाद आप ये हो गया आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बोल रहा था। एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बाद आप क्या करना है कि वैकेंसी क्या क्या है वो तो स्टेट वाइज, ये तो ऑल इंडिया सबको पता ही है और ये ऑल इंडिया है। और किसी की और उसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन तो खाली होगा ही नहीं उसमें। आपको क्या होगा उसके बाद, आपका जो ट्रेड में आप जिस ट्रेड में आप दे सकते हो देना चाहते हो, तो उसमें आपका स्किल टेस्ट भी किया जाएगा। जैसे कि सबसे ज्यादा तो मैं इतना बताना चाहूंगा कि सबसे ज्यादा क्लर्क में अगर आप डालते हो तो क्लर्क में क्या होता है, वो तो उसका पहले रैंक जो होता है वो हवलदार से शुरू होता है, ना कि राइफलमैन से। लेकिन आर्मी में आपको सिपाही से मिल जाएगा। सिपाही क्लर्क होता है जो सोल्जर से क्लर्क होता है। लेकिन असम राइफल में ये आपको एक बड़ी अपॉर्चुनिटी मिलती है कि हवलदार क्लर्क, डायरेक्ट हवलदार में आपको क्लर्क में मिल जाती है। जैसे हवलदार हो गया, हवलदार क्लर्क हो गया, ORL ऑपरेटर रेडियो एंड लाइन। और रेडियो मैकेनिक जो RM बोलते हैं वो R&D अफसर है। राइफलमैन आर्मर भी है। और नायब सूबेदार जो रैंक होता है जेसीओ के अंदर आता है नायब सूबेदार। और वो उसका जो ट्रेड है वो ब्रिज एंड रोड है, वो इंजीनियर का जाता है वो।
और फील्ड असिस्टेंट दिखाई देता है, और राइफलमैन, वाशरमैन। जो वाशरमैन होता है सबसे नीचे वाला, जो दिखा जाए जो वाशरमैन कैटेगरी है, वाशरमैन आपको राइफलमैन मिल जाएगा, और आर्मर, आर्मर भी आपको राइफलमैन कैटेगरी वो मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं हम इसमें जो लिखा हुआ है कि अभी क्लर्क में क्या क्या होना चाहिए। क्लर्क में आपको मिल जा रहा है, तो पहले ट्रेड देख देते हैं। ट्रेड ये देखिए, ट्रेड लिखा हुआ है क्लर्क। क्लर्क के बाद अगर बताया जाए कि वो मेल एंड फीमेल कैंडिडेट्स आप अप्लाई कर सकते हैं इसको। ये तो डायरेक्ट है, हविलदार से रैंक शुरू है आपका, लेकिन इसमें क्वालिफिकेशन जो है ये 10+2 के साथ साथ आपको चाहिए क्या, टाइपिंग स्पीड चाहिए, जो कि 35 वर्ड फॉर मिनट है। ठीक है, और ये टाइपिंग 35 वर्ड फॉर मिनट, अगर आप हिंदी और इंग्लिश ये दोनों में आपको टाइपिंग दिया जाएगा। आप जिससे आप टाइप करना चाहते हो टाइप कर सकते हो। और हिंदी में आपको 30 वर्ड फॉर मिनट टाइप करना है, और इंग्लिश में आपको 35 वर्ड फॉर मिनट टाइप करना है। और इसका जो एज लिमिट है 18 से 25 तक। और मैंने पहले जैसे बोला था कि कास्ट वाइज आपको वो डिफरेंस रहेगा। अगर SC ST हो, जनरल तक तो वो 25 तक ही है। अगर आप कास्ट वाइज अप्लाई करना चाहते हो तो SC ST और OBC वगैरह, और OBC हो गए तो आपको 3 साल छूट मिलेगा, और SC ST होगा तो आपको 5 साल छूट मिलेगा। तो उसके बाद क्लर्क के बाद आपका आ जाता है जो रिलीजियस टीचर जो होता है। रिलीजियस मतलब धर्म गुरु जो माना जाता है, जो पंडित वगैरह बोलते हैं, वो उनका जो होता है तो डायरेक्ट रिलीजियस टीचर का भी जैसे से ही शुरू होता है उनका नाइब सुबेदार ही होता है रिलीजियस टीचर का। और एनए वगैरह, एनए और ये हो गया देखिए, एनए रेडियो ऑपरेटर लाइन, नर्सिंग असिस्टेंट, ये सब आपको 10 क्लास चाहिए। और इसमें सारे ये पीडीएफ में दिया हुआ है, आप जैसे चाहे वो चूज करके अप्लाई कर सकते हो। और फिजिकल देखा जाए तो इसमें फिजिकल सबसे हाइट आता है आपका क्या, कि 5 किलोमीटर आपको रनिंग करना है, 5 किलोमीटर रनिंग होता है ऐसा इसमें। और हाइट का देखा जाए तो इसमें आपको 170, मिनिमम 170 हाइट होना चाहिए। और चेस्ट आपको नॉर्मल 80 रहेगा, और एक्सपेंडेड होने के बाद 85। और बाकी सिर्फ क्लर्क और इसको क्लर्क को छोड़ के, क्लर्क और ये लिखा हुआ है देखो, हविलदार क्लर्क ओनली, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट फॉर हविलदार क्लर्क ओनली। इसको इसमें आपको हाइट में छूट मिल रहा है, जो कि 165 है मेल के लिए, और फीमेल के लिए 155। और ये रिलैक्सेशन वगैरह जो स्टेट वाइज दे रखा है वो आप ये फाइल में, आप पीडीएफ में आप देख सकते हो। या मैं ये लिंक आप मेरे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहीं से आप डाउनलोड कर सकते हो। और इसमें जो प्रोसीजर है, अगर मैं पहले जो टेस्ट बोलूं तो क्लर्क की बात, पहले जो क्लर्क में थोड़ा डिफरेंस होता है इसमें। और क्लर्क का क्या है कि पहले आपका फिजिकल किया जाएगा, फिजिकल होने के बाद तुरंत आपका टाइपिंग टेस्ट किया जाएगा। अगर टाइपिंग टेस्ट आप क्वालिफाइड करते हो तो आगे के लिए जाते हो। आगे मतलब आगे का क्या होगा ना, रिटिन होगा, रिटिन टेस्ट होने के बाद आपको क्या कराया जाएगा, मेडिकल। और मेडिकल अगर होता है तो फिर जो आपका सिलेक्शन होगा, मेरिट और वो जो सिलेक्शन होगा वो आपकी स्टेट की, स्टेट वाइज स्टेट में जितना वैकेंसी होगा उसी वैकेंसी जो और कैटेगरी के हिसाब से वो आपको वैकेंसी दी जाएगी। और इसमें यही है मेरे। उसके बाद आपका अगर वो आप पूरा जो टेस्ट है आप अगर आप क्वालिफाइड कर जाते हो तो आपको मिल ही जाएगा इसमें। और बाकी बाकी जो है वो थोड़ा सबसे अलग है, बस क्लर्क में थोड़ा डिफरेंट दिखाया जाता है। मैंने भी ये 2-3 बार दे रखा हूँ, लेकिन मैंने कभी क्वालिफाइड हुआ नहीं। मैं मेरिट में छूट रखा हूँ, और मेरा एज भी खत्म हो रखा है। चलो ठीक है। लेकिन आप इसमें मैं अपनी तरफ से एक सलाह देना चाहूंगा कि अगर आप टाइपिंग मतलब टाइपिंग कैसे क्वालिफाइड करना है मैं आपको दे दूंगा। मैं भी टाइपिंग टेस्ट पहले डिस्क्वालीफाइड हुआ था, उसके बाद मैं टाइपिंग क्वालिफाइड भी हुआ। लेकिन दो बार टाइपिंग क्वालिफाइड हुआ, उसके बाद मैं लास्ट तक गया, और लास्ट में मेरा मेरिट में नाम नहीं आया, उसके बाद मेरा जॉब नहीं लगा उसमें। और अभी मैं आपको बता दूंगा, और टाइपिंग स्पीड बढ़ाने के लिए मैं आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मैं एक लिंक दे दूंगा। आप ऑनलाइन जैसे ही टाइप करोगे उसी तरह के आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा आपको वहां पे उसी प्रकार का। और टाइपिंग टेस्ट का जो होगा वो आपका 10 मिनट का ही होगा, 10 मिनट। और वो कैसे आएगा कि आपको वो स्क्रीन में आएगा। जैसे कि मैं देख लीजिए, मैं आपको बता देता हूँ एक ऑनलाइन टाइपिंग का जस्ट एग्जांपल करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट।
ये लीजिए, मान लीजिए यहाँ पे ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट कर दिया, तो यहाँ पे जैसे कि ये 60 सेकेंड का देते हैं, ठीक है। और ये 60 सेकेंड का मान लीजिए, इसको मैं आप बढ़ा भी सकता हूँ, ये कुछ ये टाइपिंग मास्टर के अंदर ही आता है। ये सबसे बढ़िया है, आप इसको 10 मिनट तक कर सकते हो आराम से। और इसके बाद स्टार्ट कर देना है मीडियम टेक्स्ट। ये जो स्टार्ट होगा, जैसे यहाँ पे जैसे आएगा, देखिए टाइपिंग कोर्स भी यहाँ पे है, टाइपिंग कीजिए, आप यहाँ से आराम से कर सकते हो, ठीक है। मैं इसका लिंक भी अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप यहाँ से आप टाइपिंग अच्छी तरह से कर सकते हो। उसके बाद ये देखा जाए तो 10 मिनट का टाइम मिलेगा, मैं आपको बोल रहा था 10 मिनट टाइम मिलेगा। हाँ, और इसमें आपको एक्यूरेसी दिखा जाएगा, तो टाइपिंग में एक्यूरेसी आपको चाहिए कितना, 95%। 95% मान लीजिए, आपको गलती कितना होगा, गलती 5% रिलैक्सेशन है उसमें, आपको 5% रिलैक्सेशन दिखा जाए तो, अगर मान लीजिए आपने हमको चाहिए कितना ना था, 35 वर्ड पर मिनट, मतलब 10 मिनट में 350 वर्ड चाहिए। मान लीजिए मैंने 350 वर्ड टाइप किया हुआ है, और उसमें से मेरा गलती कितना है, 15 है। 15 गलती है तो मैं बच जाऊंगा। अगर मान लो मैं 350 वर्ड टाइप किया हुआ है और 20 गलती निकल गया, मतलब इसमें से 20 गलती निकल गया, मतलब 15 गलती तक तो मेरे को माफ है। उसके बाद कितना निकल गया, 5 गलती निकल गया। 5 का मतलब एक गलती का आपका 5 बार कट जाएगा। तो उस हिसाब से 5 इंटू 5 हो गए 25। 25 आपका कट जाएगा, और 350 से अगर माइनस 25 होता है तो आपको मिलता है 25 बस। तो उस हिसाब से आप टाइपिंग करते रहना है, और टाइपिंग स्पीड ज्यादा बढ़ाना है। तो अगर टाइपिंग कर लेते तो आपका नाम आ सकता है, वो आपको स्टेट की वैकेंसी ऊपर डिपेंड करता है। ये तो हो गई क्लर्क की, जो कैसे टाइपिंग करना, मैं तो ये बता दिया आपको। और बाकी जो एनए वगैरह है, आर्मर है, ये सब इसमें इतना टाइपिंग इतना मतलब टेस्ट नहीं दिखाया जाता है, लेकिन सबसे ज्यादा टेस्ट दिखते हैं ये क्लर्क में। और चलिए अभी मैं आपको बताता हूँ कि इसमें आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, ऑनलाइन अप्लाई कैसे करें, और उसका क्या क्या प्रोसीजर है मैं आपको बताता हूँ। आपको सिंपली जाना है गूगल क्रोम में। गूगल क्रोम में जाके आपको टाइप करना है, रुकिए मैं, ये देखिए जैसे आ गया आसाम राइफल्स। डायरेक्ट आपको गूगल क्रोम में जाके, ये गूगल क्रोम में आके आपको डायरेक्ट करना है, क्लिक करना है आसाम राइफल्स। पहले आपका सबसे पहले आ जाएगा ऑनलाइन एप्लीकेशन, यहाँ पे जो दिखा हुआ है ऑनलाइन एप्लीकेशन। ऑनलाइन एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ऑनलाइन एप्लीकेशन खोलता है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि क्या क्या आपका मेन डॉक्यूमेंट क्या है, कि आपका यहाँ पे परमानेंट रेसिडेंट सर्टिफिकेट होना चाहिए या डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास। और इसके बाद आपका कोई अगर ट्रेड सर्टिफिकेट, डोमिसाइल स्टेट कैटेगरी, वो ट्रेड वाइज, ये सब लिखा हुआ है इसमें, जो जो डॉक्यूमेंट है। उसके बाद आप क्या करना है, ये जो मेल कैंडिडेट लिखा हुआ है कि ऐसा ऑलरेडी फिलअप हुआ है, अगर मेल हो तो मेल भरना है, फीमेल है तो फीमेल भरना है। उसके बाद सिलेक्ट ओरिजिन, डोमिसाइल आपका के जो है उड़ीसा है, मतलब उड़ीसा है, आप उड़ीसा या बिहार और या अंडमान, ये स्टेट, और सिलेक्ट ओरिजिन आप जहाँ पे रहते हो, आपका कौन सी स्टेट बिलोंग करते हो, तो उस स्टेट को सिलेक्ट करना। मान लीजिए मैं गुजरात का हूँ, तो गुजरात सिलेक्ट किया। उसके बाद कौन सी ट्रेड में अप्लाई करना चाहते हूँ, जबकि आपको पता ही है, बस इतना ही ट्रेड बचा हुआ मतलब निकला है इस बार। जैसे क्लर्क हो गया, हविलदार ऑपरेटर, रेडियो लाइन हो गया, और ब्रिज हो गया। मैं आपको बता रहा हूँ कि हविलदार क्लर्क में अप्लाई करना चाह रहा हूँ अभी। उसके बाद आ जाता है आपको यहाँ पे कौन सी कास्ट सिलेक्ट करना है। मान लीजिए मैं एससी का हूँ, या जनरल को, मान लीजिए मैं जनरल का यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया, या जनरल का ही सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद अगर आप कोई वीकर या सेक्शन चाहते हो, वो तो सिलेक्ट करना है। उसके बाद वो तो नहीं है। और यहाँ पे देखो लिखा हुआ है कि उसके बाद ये क्वालिफिकेशन जो है पूरा फिक्स इतना है, 12th एंड टाइपिंग स्पीड मिनिमम 35 वर्ड पर मिनट, इंग्लिश एंड हिंदी के लिए 30 वर्ड पर मिनट चाहिए आपको। उसके बाद अगर इतना है आपका, आप एलिजिबल हो, तो आप यहाँ पे एग्री करना है, ओके कर देना है। उसके बाद ये आपका पूरा ऑनलाइन फॉर्म के अंदर आपको ये फिलअप के अंदर ले आया है इसने ये, ठीक है। उसके बाद क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आपका आधार नंबर डाल देना है।
आधार नंबर डाल देने के बाद यहाँ पर फादर्स नंबर ये वगैरह आपको पूरा फिलअप करना है। जो ये आप जो जिस टाइम फिलअप करोगे आपको ये सर्टिफिकेट के हिसाब से 10th सर्टिफिकेट में जैसा हुआ होगा उसी तरह आपको भरना है इसमें। और ये पूरा फिलअप हो जाने के बाद ये पूरा आपको यहाँ पे 10th क्लास सर्टिफिकेट और उसके बाद आपका कौन सा है डिप्लोमा वगैरह, या अगर आप एक्स्ट्रा देना चाहते हो तो दे सकते हो। उसके बाद टाइपिंग सर्टिफिकेट यहाँ पे एक चाहिए, जो कि मिनिमम साइज कितना होना चाहिए, 50 से 80 के भी उससे ऊपर होना नहीं चाहिए कि उससे नीचे नहीं होना चाहिए। वो भी जेपीजे मोड में होना चाहिए, और जेपीजे फाइल में वो आप उसको कर सकते हो जो टाइपिंग सर्टिफिकेट को। और इसको यहाँ पे करने के बाद आप एक्सपीरियंस भी डाल सकते हो। अगर एक्सपीरियंस नहीं है भी कोई फर्क नहीं पड़ता, वो वहाँ पे तो थोड़ी ना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं मांगता है। लेकिन आप देना चाहे तो दे सकते हो, नहीं देना चाहे तो नहीं भी दे सकते हो। और उसके बाद एडवर्टाइजमेंट वो लिखा हुआ है वो तो ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको देना है, डोमिसाइल जो आपका रेसिडेंट सर्टिफिकेट जो बोलते हैं वो देना है। और ये आपको यहाँ पे लिखा हुआ है, मान लीजिए ये क्या आ गया रे, ये कैंसिल यहाँ पे करता हूँ। और ये मान लीजिए देखो लिखा है यहाँ पे फोटो एंड मास्टरी डॉक्यूमेंट ईच शुड बी बिटवीन 30 to 50 KB एंड फॉर आईडी डॉक्यूमेंट। आईडी डॉक्यूमेंट जो होता है हमारा यहाँ पे लिखा हुआ है, आईडी डॉक्यूमेंट मींस डोमिसाइल सर्टिफिकेट, वो आईडी डॉक्यूमेंट के अंदर आता है। और वो कितना होना चाहिए, 50 से 80 KB के अंदर आना चाहिए। याद रखिए इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं तो वो फॉर्म आपका फॉर्म रिसीव नहीं होगा, बाद में कैंसिल भी हो सकता है। तो इसलिए उस टाइम करना है। उसके बाद यहाँ पे जो वेरिफिकेशन कोड है यहाँ पे एंटर कर देना है और उसके बाद सबमिट कर देना है। अगर आप SC ST को छोड़ के या कोई जनरल कैटेगरी को हो गए तो वो आपको वो पैसा मांगेगा, और उसका जो पैसा है वो 100 रुपया है, वो इसमें सब लिखा हुआ है एडवर्टाइजमेंट में। और जो फीस है हमारा 100 रुपया की, जनरल का 100 रुपया करके आप दे सकते हो। उसके बाद देने के बाद आपको तुरंत आपको एक मिलेगा, कॉन्फर्मेशन मिलेगा कि आपका फॉर्म सबमिशन हो गया करके। अगर दोस्तों ये क्लर्क के बारे में और आप कुछ जानना चाहते हो कि क्लर्क के और कुछ पूछना चाहते हो तो आप कमेंट में मेरे पूछ सकते हैं, मैं आपको बता दूंगा। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा, तो अगर अच्छा लगा तो मेरा वीडियो को कमेंट और लाइक में बता दीजिए। थैंक यू।